5 ऐसे जानवर जिन्हें कुदरत ने नहीं इंसानों ने बनाया है। नंबर 1, लाइगर। लाइगर शेर और बाघिन का क्रॉस ब्रीड है। इसकी लंबाई 10 फीट तक हो सकती है और वजन 317 से अधिक हो सकता है। नंबर 2, टाइगॉन। टाइगॉन बाघ और शेरनी से मिलकर बना है। हालांकि लाइगर की तरह टाइगॉन अपने माता पिता से आकार में काफी छोटा होता है। नंबर 3, बीफलो। ये जानवर घरेलू गाय और अमेरिकी भैंसे का मिश्रण है। 1749 में जोन्स नाम के शख्स ने पहले हाइब्रिड बाइसन को क्रिएट किया था। नंबर 4, जोर्से। जैसे गधे और मादा घोड़े से खच्चर ने जन्म लिया, वैसे ही जोर्स का जन्म जेब्रा और घोड़े के मेल से हुआ है। नंबर 5, कामा। कामा ऊंट और मादा लामा का हाइब्रिड है, जिसे दुबई में क्रिएट किया गया है। पहले कामा का जन्म 14 जनवरी 1998 को हुआ था। क्या आपको इन जानवरों के बारे में मालूम था? कमेंट में बताएं।